for opening remark. I would like to invite our chief guest, Honorable Shri Satish Mahana ji, who is Cabinet Minister, Industrial Development, Government of Uttar Pradesh. Sir did his early schooling from St. Joseph School, Jajmer. He attended the Kanpur University and attained Bachelor of Science degree. Sir has been a member of 11th Cabinet Minister of Industrial Development in the Government of Uttar Pradesh. He is 7-time MLA from Kanpur Cant and currently representing Maharajpur constituency of Kanpur. I welcome you, sir. Please address us all with your valuable words. I'm sorry, it was muted now. Thank you, Geetika. It's my proud privilege to join this webinar with so esteemed guest who was present here as Honorable Vice Chancellor Shri Ravi Shankar Singh Ji, Shri Jayant Sahasrabuddha Ji, and many more other people, those who have joined this from across the country. I would like to thank you that you have given me opportunity to join this. Me being in political area, I am a person who has come from a remote area in Kanpur. I live in Lal Bangla area. And fortunately, the people of my constituency, they have elected me for the 7th time. I just wanted to start here. Ki most of the times when you do something, you think that you are doing something for others. It is not that. If you are doing something for yourselves and for others, where does it matter if you're not doing something for the society, for the people who recognize you as and where you are? One of my friends told me you have to work hard to be re-elected next time. So I told him that it is not, I'm not working in my constituency, that I may be re-elected for another time, but I work for the people of my constituency because they have elected me in the previous elections which I had won. So this is more important, why people see where you are and what do they expect from you. Most of the times when we reach some stages, we think that we are the only thing. Hamare se system chalta hai. This is not correct. Hum system se hain. Aur jab hum system se hain, hum samaj ke, kyunki I come from the very origin of RSS, as my father, he was an RSS activist since independence, since 1947. So that made me work in social and political area. तो इसीलिए मेरे लिए बहुत गर्व की बात है कि मैं लगातार 7 बार मेरे क्षेत्र की जनता ने मुझे चुना है। यहाँ पर मैं ये जरूर कहना चाहूंगा, जिस समय इनोवेशंस की बात होती है, एस गीतिका श्रीवास्तव सेड इन हिज एड्रेस एंड संदीप जी आल्सो रिट्रेटेड इट, कि हमारे जो सोच है, हमारे देश से ही पूरी दुनिया को एक ज्ञान मिला, विज्ञान मिला। एक समय ऐसा था कि इस समय विश्व गुरु के स्थान पर स्थापित थे। हमने दुनिया भर को ज्ञान दिया है, विज्ञान दिया है, साइंस टेक्नोलॉजी दी है, जो हम मेडिकल साइंस के बारे में भी हमारे यहाँ से सारी की सारी पूरी दुनिया को पहुँचा। इसीलिए हम सब लोगों को सबसे पहली बात यह है कि अपने आप को, अपने गौरव में इतिहास को याद करके आगे बढ़ने की इच्छा करनी चाहिए। कभी कभी हमारे लिए एक स्वाभाविक सा एक विचार बन गया है कि हम दूसरे आदमी की आलोचना करके अपने आप को श्रेष्ठ सिद्ध करना एक स्वभाव सा बन गया था। लेकिन सौभाग्य से हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो हमारे को दिशा दी, जो उन्होंने श्रेष्ठ भारत, आत्मनिर्भर भारत की बात करी, जिस 21वीं सदी के बारे में उन्होंने कहा कि ये भारत की सदी होगी, तो भारत की सदी तब होगी जिसमें हम सब लोग wherever we are placed, we have to work for आत्मनिर्भर भारत। Most of the times when आत्मनिर्भर भारत is spoken, some people start talking about the package. What is आत्मनिर्भर भारत? वो कहते हैं कि गवर्नमेंट आत्मनिर्भर भारत का मतलब है कि भारत सरकार ने एक इतने लाख करोड़ का एक पैकेज दिया। वो they confine themselves to that package only. Because I work in the industrial area. I am representing industry development minister. So most Ma'am, I think sir has disconnected now. Yes, again, sir has joined.
Okay. So we are facing a lot of problem of this slow internet. Just pin video of sir, if possible. Can we get his audio back? Yes, sir. Now Satish sir has joined, but not via audio, ma'am. As I can see, I have made co-host to sir again, but sir, audio is not connected, ma'am. Yes, now I think audio is also connected. Please request one mute. Yes, yes. Just a second, ma'am. I think sir again left due to connectivity issues. Okay. I think with the due permission of our Vice Chancellor, shall we continue, sir? And we can take, sir, as and when he joins back. Sir, do we have your permission to continue? And we will take, sir, as yes. and when he joins. Okay, thank you, sir. Yes, yes, you can continue. So it was really great to hear, sir, and his values and his high human values. He's a person of high human values. And his thoughts like system हमसे नहीं चलता है, हम system से बनते हैं. अवगत कराया. हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि आगे हम सर की पूरी बात सुन पाएंगे और हम आगे कंटिन्यू करेंगे सर. सर has joined again. Okay. Just participants appear with us for a few minutes. We will connect our speaker. Request sir to continue. I request to Satish Mahana sir. Sir, your audio is not yet connected, sir. As I can see, your video is connected, sir. Yes, sir. You can continue with your audio. Please unmute yourself, sir. Well, I'm sorry, there was some network yes, yes, problem. Yes, yes. You're audible, sir. Please continue. तो मैं ये यहाँ से शुरू करूँगा कि हमारा देश जो एक समय पर विश्व गुरु के स्थान पर प्रस्थापित था, हमारे लिए गौरव की बात है. कालांतर में हमारे पास क्या कमी आई कि हम विश्व भर के अंतर्गत अपनी पहचान खोते हुए चले गए. क्या आत्मविश्वास की कमी थी, क्या सीधे रास्ते के ऊपर मेहनत के साथ आगे बढ़ना हमारे को मुश्किल लगा, क्या वी स्टार्टेड थिंकिंग फॉर सम शॉर्टकट्स जिसके आधार के ऊपर हम आगे बढ़ने का रास्ता खोजने लगे, क्या हमारे देश का पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा हो गया कि जिसने हमारे को इस बात के लिए विचार करने के लिए आवश्यक नहीं समझा कि हम आत्मनिर्भर भारत की ओर आगे बढ़े. ये सब बहुत सारी चीजें हैं जिस समय हम एक आगे बढ़ने की विचार मस्तिष्क के अंतर्गत हिम्मत के साथ करते हैं. तो सबसे पहली बात जो होती है कि कारण क्या है, हम कहाँ पर थे, इस बात के लिए हमारे को गौरव है और क्या कारण हुए कि हम पीछे आ गए. अब कौन से ऐसे चीज हो सकती है जिसके आधार पर हम आगे बढ़ सकते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है. जिस समय नए इनोवेशन की बात कर गए दोनों नहीं एक एक बंदे उसमें जिस आई एम सॉरी हेलो यस सर योर ऑर्डर सॉरी देयर वाज सम डबल कनेक्शन आल्सो माय अदर अनदर सेट वो भी उसने चालू कर दिया था उन्होंने. तो सबसे बड़ी बात यह कि हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं. आज जिस समय देश के बारे में इकोनॉमी की बात होती है, आज जिस समय देश के बारे में आत्मनिर्भरता की बात होती है, आज जिस समय देश के बारे में किसी सदी में भारत की सदी होगी जब इसके ऊपर विचार करते हैं तो हम एकेडेमिया का बहुत महत्वपूर्ण रोल हो जाता है. और जिस समय एकेडेमिया का बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रोल हो जाता है तो क्या इनोवेशन के नाते से हम अपने आप को विश्व पटल के ऊपर पुनर्स्थापित करने की प्रयास कर सकते हैं और उसमें सफल भी हो सकते हैं. मैं इस बात को मानता हूँ कि करने की इच्छा शक्ति क्या आवश्यकता है, एक मार्गदर्शन चाहिए. जो मार्गदर्शन मजबूती के साथ आज इस देश के प्रधानमंत्री हम सब को
दे रहे हैं। मैं छोटी सी बात करूँ, जैसे मैंने कहा कि मैं इंडस्ट्री डिपार्टमेंट का रिप्रेजेंट करता हूँ, ज्यादातर हम पिछले दिनों के अंतर्गत कोई चीज बाहर से इम्पोर्ट करते थे, हम उसके लिए कहते थे कि हम ये विदेशी चीज इस्तेमाल करते हैं, उसके ऊपर अपने आप को गौरव की अनुभूति करते हैं। बहुत सारी चीजें जो हम विदेश को एक्सपोर्ट करते हैं, मुझे याद है तो मुझे भी लगभग बहुत सारे देशों में जाने का अवसर मिला। एक बार मैं अपने मित्र के साथ अमेरिका में एक मॉल में था, उन्होंने कहा कि उसने कहा ये शर्ट मुझे बहुत अच्छी लग रही है, आप देखो सतीश जी तो मैं ये शर्ट लेना चाह रहा हूँ। जब मैं उन्होंने शर्ट देखी तो उसके ऊपर मेक इन इंडिया लिखा था, मैंने कहा बहुत अच्छी शर्ट आप इसको दे दो। उन्होंने कहा अरे तो मेक इन इंडिया ये हम नहीं देंगे। तो ये मेक इन इंडिया पूरे दुनिया के अंतर्गत जिससे हम अपना अपना भाग जमा सकते हैं, अपनी पहचान बना सकते हैं। तो हमारे देश में रहने वालों को इस विचार को आगे बढ़ाना पड़ेगा कि नहीं हम कर सकते हैं। और जैसे मैं उस बात को कह रहा था कि ये ये, ये एक विचार है, ये एक सोच है, ये आत्मनिर्भर भारत में इसको मैं बोला ये पैकेज नहीं है। हर व्यक्ति के अंतर्गत वेर एवर वी आर प्लेस्ड हम अपने आप से अपने मेहनत से अपनी योग्यता के अनुसार से अपने माध्यम से समाज की पहचान कैसे बना सकते। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मैं उस संगठन से आया हूँ जहाँ पर हमने एक बात को सीखा कि देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे। और हम क्या दे सकते हैं, हम विचारों के माध्यम से, हम जीवन में अपने अपने माध्यम से, अपने विचारों के माध्यम से, नए इनोवेशन के माध्यम से, एक इच्छा शक्ति के माध्यम से हम आगे बढ़ने का प्रयास कर सकते हैं। मैं छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा इंडस्ट्री डिपार्टमेंट के लिए। प्रायः हम लोग चाइना के ऊपर निर्भर होते हुए चले जा रहे थे, विशेष रूप से बिजनेस के नाते से, इंडस्ट्रीज के नाते। अभी अनफॉर्चुनेटली जिसमें कोविड 19 आया, और कोविड 19 आने के बाद जब शुरुआत हुई कोविड 19 की, जिसमें ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने एक लॉकडाउन की घोषणा करी, हम लोगों ने एक शब्द सुनना किया आम आदमी है, हो सकता है मेडिकल फैसिलिटी, हो सकता है क्या मेडिकल फैसिलिटी के फैकल्टी के लोगों को मालूम होगा, पैरामेडिकल वालों को मालूम होगा कि पीपी किट नाम की चीज होती है, लेकिन आम आदमी को ये नहीं पता था कि पीपी किट क्या होती है। तो ये हुआ कि पीपी किट इम्पोर्ट करनी है चाइना से, पीपी किट आएगी तब हमारे डॉक्टर सुरक्षित रहेंगे। और छोटी सी बात की तो पीपी किट की बात है, वेंटिलेटर्स की जिस समय बात आई तो शुरुआत में एक बात छपी कि अमेरिका ने 50 या 100 वेंटिलेटर्स हिंदुस्तान को देने की बात करी। इस बात की बात हुई कि मास्क के जो एक आम व्यक्ति हॉस्पिटल के अंदर मास्क यूज करते थे, मास्क कहाँ से इम्पोर्ट होते थे, मास्क इम्पोर्ट हुआ करते थे, सैनिटाइजर इम्पोर्ट हुआ करते थे। आज इस 4 महीने के कालखंड में हम दुनिया के बेस्ट वेंटिलेटर्स बना सकते हैं, उससे कम दाम के ऊपर, नई टेक्नोलॉजी के साथ। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, कह रहे हैं कि हमारे पास ये नई टेक्नोलॉजी है और जो दुनिया में कहीं नहीं है, हम उसके आधार के ऊपर हम अपने वेंटिलेटर्स बना सकते हैं। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं जो मेडिकल साइंस से संबंधित बहुत सारी चीजें जिसकी आज की तारीख में आवश्यकता है हमारे देश में बनना शुरू हुई और बहुत अच्छी क्वालिटी की बनना शुरू हुई और अच्छे रेट्स के कॉम्पिटिटिव रेट्स के ऊपर बना। अब कोई आदमी आज की तारीख में कहे कि पीपी किट्स इम्पोर्ट होते हैं, तो ऐसा नहीं है। पीपी किट्स बहुत हर जिले में क्वालिटी के अच्छे दाम के अंतर्गत अच्छी क्वालिटी के साथ हमारे को मिलने के लिए तैयार है। इसलिए आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, हम सबको मालूम है। तो उस नाते से हम कौन सी चीज को ऐसे इनोवेट कर सकते हैं, हमारे मैंने कहा हमारी इच्छा शक्ति होनी चाहिए, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। और जहां कहीं भी हमें समाज के लिए अपनी पहचान, एक जमाना ऐसा था आज से 30 साल 40 साल पहले गए जब ये कहा जाता था कि आदमी रोटी कपड़ा और मकान के लिए जीता है। एक मेरे को याद आया अभी बात करते हैं, एक पिक्चर आई थी रोटी कपड़ा और मकान, उसमें बहुत सारी चीजें थी कि महंगाई मार्गी में उसमें नहीं जाना चाहता, लेकिन उसकी आखिरी लाइन थी कि जीवन के बस 3 निशान रोटी कपड़ा और मकान। मैंने उस समय भी कहा था कि मैं इन 3 निशान, जीवन के 3 निशान नहीं है, जीवन की 3 आवश्यकताएं हैं। हर आदमी को रोटी कपड़ा और मकान जरूरत है, ये निशान नहीं है। निशान जो हमारी पहचान है वो हमारा IQ है, वो हमारा इंटेलेक्ट है, वो हमारी आभा है, वो हमारी प्रतिभा है, वो हमारा इनोवेशन है जो हमारी पहचान दुनिया भर के अंतर्गत बनाता है, वो हमारी देशभक्ति हो सकती है। हमारी पहचान, हमारी पहचान समाज के नाते से समाज का काम करने के लिए हमारी पहचान हो सकती है। तो एक जमाना ऐसा था कि जिस समय हर व्यक्ति को केवल अपनी जरूरतों में फंसा कर इस देश की बात नहीं करे। आज हम बड़े गर्व के साथ इस बात को कह सकते हैं कि आम आदमी भी जो बहुत ज्यादा सिस्टम के साथ नहीं जुड़ा हुआ वो भी डिस्कस करता है। आज इस बात के लिए डिस्कशन होता है कि हमारी कितने 5 ट्रिलियन इकोनॉमी के बारे में डिस्कशन होता है। उत्तर प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा 1 ट्रिलियन इकोनॉमी की बात करेंगे। तो आज आम आदमी अब इस देश की इकोनॉमी के बारे में बात करता है, आज आम आदमी देश की सीमाओं की सुरक्षा की बात करता है, आज आम आदमी स्पेस के ऊपर जाने की, हमारे पास जो है संसाधन, अभी पिछले दिनों हम लोगों ने देखा कि चांद के ऊपर जाने के लिए सारी तैयारी पूरी होगी थी, माननीय प्रधानमंत्री जी भी हमारे
वहां पर उपस्थित थे. अनफॉर्चुनेटली हम वहां पर नहीं उतरे, लेकिन फिर भी उन्होंने हमारे साइंटिस्ट का हौसला बढ़ाया, फिर भी उनके साथ खड़े होकर कहा कि नहीं, वी कैन डू इट. ये इस भाव के साथ आगे बढ़ना चाहिए. मैं एक फिर एक बात कहूंगा कि भी थोड़े दिन पहले, आठ नौ साल पहले इस देश को में जो विदेशों से कोई प्राइम मिनिस्टर आते थे, आई नो दैट वो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर आए थे समवेयर इन 2012 के अंतर्गत आए थे. तो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर को एक अमेठी के छोटी से झोपड़ी में जाकर दिखाने का प्रयास किया गया था कि हम ऐसे रहते हैं. एक वो समय था कि जब हम अपनी गरीबी को दुनिया भर के अंतर्गत बेचा करते थे, आज वो समय हम अपनी प्रतिभा को दुनिया भर के अंदर प्रदर्शित करके अपने आप को मजबूती के साथ दिखाना चाहते हैं. और जिस समय हम अपनी प्रतिभा को दुनिया के अंतर्गत, अपनी टैलेंट को दुनिया भर के अंतर्गत, अपनी यूथ को दुनिया भर के अंतर्गत आगे बढ़ाकर दिखाना चाहते हैं, आज हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं कि पूरी दुनिया को हम चला सकते हैं. आज वो कहते हैं कि देशों के विदेशों में भी, अगर साइंस की बात करें, अगर बात इस बात के लिए कहा जाए कि हमारे नौजवान जो टेक्नोलॉजी के माध्यम से पूरे दुनिया भर के अंतर्गत चला रहे हैं, ये आज इस बात का प्रदर्शन हो रहा है. और ऐसे समय के अंतर्गत जिस समय हमारी एकेडेमिया विशेष रूप से जिस समय टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने की बात होती है, नए इनोवेशन को आगे बढ़ाने की बात होती है, स्वदेशी के जो प्रधानमंत्री जो कहा कि वो लोकल के लिए, फिर लोकल के लिए वोकल होने की बात करती है, ये सारी की सारी चीजें. मैं एक थॉट देना चाहता हूँ आपके इस वेबिनार के माध्यम से कि मैं अभी पिछले दिनों लंदन गया था. वहां पर मैंने सबसे महत्वपूर्ण बात मैंने देखी कि वो उन्होंने एक तीन लोगों को कनेक्ट किया, तीन इंस्टीट्यूशंस को कनेक्ट किया, एक एकेडेमिया, एक इंडस्ट्री और एक गवर्नमेंट. ये तीन लोगों का कनेक्शन नहीं है, ये डिसकनेक्ट है. और जिस समय इन तीनों का कनेक्शन हो जाएगा, एकेडेमिया को, सरकार और इंडस्ट्री, तीनों मिलकर जिस समय हम इनोवेशन की बात करेंगे, तीनों मिलकर जिस समय हम नए प्रतिभा की बात करेंगे, आगे बढ़ने की बात करेंगे, तो मुझे लगता है कि आसान सा रास्ता हमारे को उस और आगे बढ़ने के लिए मिलेगा, जिसके लिए आज का आपका ये वेबिनार आपने जो ऑर्गेनाइज किया इससे पूरा हो सकता है. मैं क्षमा चाहता हूँ क्योंकि आज मेरे बहुत सारी व्यस्तताएं थी, लेकिन स्वदेशी के नाम से, क्योंकि मेरा सौभाग्य है कि मैं स्वदेशी जागरण मंच के साथ बहुत शाश्वत काल से जुड़ा हूँ, जिस समय आदरणीय हमारे मुरलीधर राव जिस समय उसके संयोजक थे, राष्ट्रीय संयोजक थे, तब से उनके साथ जुड़ने का मुझे सौभाग्य मिला. और मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि स्वदेशी जागरण मंच के साथ साथ होते हुए विज्ञान भारती के साथ आज इस कार्यक्रम में भागीदारी करने का मुझे अवसर मिला. मेरी थोड़ी सी आज बहुत व्यस्तता थी, एक क्योंकि मैं मेरे परिवार में काफी लोग कोरोना पॉजिटिव निकल आए थे, थोड़ा मेंटली भी मैं उसमें इन्वॉल्व था, लेकिन एवरीबॉडी इज फाइन बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी. सब लोग रिकवर भी कर रहे हैं, एक दो बच्चे हैं जो रिकवर हो जाएंगे, तो एक अच्छा एक पॉजिटिव उसमें जा रहे हैं. तो मुझे लगता है कि आत्मविश्वास के साथ जिस समय हम अपने आत्मनिर्भर भारत के लिए केवल एक पैकेज नहीं, हमारा जीवन अपनी पहचान के नाते से जिस समय समाज और देश के लिए काम हम करेंगे, तो मुझे लगता है हम उन गोल्स को अचीव करेंगे जिसके नाते से, जिसके कारण हम अपनी दुनिया के अंतर्गत पुनः एक बार पहचान बना सके. 21वीं सदी भारत की सदी होगी, इस विश्वास के साथ हम आगे बढ़ेंगे, हम सफलता हमारे कदम चूमेगी, ऐसा मैं मानता हूँ. मैं पुनः एक बार सारे ऑर्गेनाइजर्स को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझे एक अवसर दिया इसमें जुड़ने का, और मुझे लगता है कि आज का ये वेबिनार अपने पर्पस को पूरा करेगा और हम इस बात को आगे बढ़ाएंगे. इट मस्ट नॉट बी कन्फाइंड अप टू 1 hour एंड 1 hour 30 minutes वेबिनार विच यू आर गोइंग टू, वी आर गोइंग टू ऑर्गेनाइज टुडे, बट वी हैव टू फॉलो इट अप ऑल्सो इन एनी केस, वेर एवर आई एम रिक्वायर्ड, वेर एवर आई एम नीडेड फॉर दिस पर्पस, आई विल बी हैप्पी टू असिस्ट एंड आई विल बी हैप्पी टू हेल्प ऑल्सो एनी टाइम, वेर एवर यू फील दैट आई एम रिक्वायर्ड. And once again, I thank everybody those who have joined this, and I thank the organizers for giving me the opportunity to join this important webinar. Thank you very much. Thank you so much, sir. आप जैसे उच्च मानवीय मूल्यों के व्यक्ति का आज हमारे वेबिनार में जुड़ना हम सबके लिए अत्यंत गर्व की बात है. आपने बिल्कुल सही कहा कि हमें अपने गौरव में इतिहास से प्रेरणा लेनी चाहिए, लेकिन ये वक्त है जब हमें अपना आत्म मूल्यांकन करना होगा और ये समझना होगा कि हम कहाँ पीछे रह गए. आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, लेकिन इसके लिए एक दृढ़ इच्छा शक्ति का होना अत्यंत आवश्यक है.
आपने बताया जैसे कि प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत की वजह से आज दुनिया में काफी तरक्की कर रहा है भारत, और हमने बहुत सारे पीपीई किट, सैनिटाइजर डेवलपमेंट और इन सब पे बहुत सारा काम किया हुआ है। लेकिन सर, हम ये भी उम्मीद करते हैं, जैसा आपने बताया कि अकेडमी इंडस्ट्री का इंटरफेस होना चाहिए, हमें पूरी उम्मीद है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो इस डायरेक्शन में एक मील का पत्थर साबित होगी। एंड फ्रॉम ऑल द ऑर्गेनाइजर एंड ऑल द अटेंडीज एंड आवर यूनिवर्सिटी फैमिली, वी विश a speedy recovery of your family members from this coronavirus. Thank you so much.